अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? कैसे? उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ, आपकी दुआएं हैं। तो जी आज हम निकलेंगे, अपने बाइक को सर्विस कराएंगे। बाइक हमारा इतना गंदा हुआ है, देखने का दिल ही नहीं कर रहा। तो अभी हम जाएंगे सर्विस स्टेशन पे, पहले बाइक को सर्विस करवाते हैं, फिर आगे कहीं देखते हैं कोई नई प्लेसेस, कहीं नई जगह पे आज घूमने के लिए। सर्विस स्टेशन पे पहुंच जाए। अभी बाइक की हालत तो मैंने आपको घर में ही दिखाई थी, बाइक बहुत ही गंदा है। अभी यहाँ पे मैं सर्विस करवाऊंगा बाइक को, साथ में आपकी सारा कुछ दिखाऊंगा कैसे सर्विस होगा। और ये है खालिद महमूद, ये जी सर्विस स्टेशन के ऑनर। तो अभी ये बाइक को सर्विस करेंगे। हमारा अभी बाइक सर्विस हो चुका है, तो अभी हम निकलेंगे यहाँ से। तो जी फ्रेंड, मैं अभी घर पे आ गया हूँ। बाइक सर्विस करवा के आते हुए बाइक ने रास्ते में बहुत तंग किया। प्लग शॉर्ट हो गया था, पानी आ गया था प्लग में, तो उसकी वजह से फिर मुझे थोड़ा सा जलील भी होना पड़ा। गर्मी थी बहुत ज़्यादा,
तो आज का व्लॉग इधर ही हम ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब के लिए हमें दें इजाज़त। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को याद ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें, सब्सक्राइब करने से आपका जाता कुछ नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।